প্রিয় বন্ধুরা সবাইকে আসসালাম আলাইকুম আজকে চলেছি আমরা উত্তরের জেলা লালমনিরহাটের হাটের পাটগ্রাম উপজেলার বুড়িমারি স্থল বন্দরে এই স্থল বন্দর দিয়েই সরাসরি ভারত ও ভুটান থেকে বাংলাদেশ আন্তর্জাতিক ব্যবসা করে থাকে হাজার হাজার মালবাহী ট্রাক ভারত হয়ে এই স্থল বন্দর দিয়েই বাংলাদেশে প্রবেশ করে আমাদের আন্তর্জাতিক ব্যবসাকে চাঙ্গা করে রাখে এই বুড়িমারি স্থল বন্দরটি আমরা ডালিয়া ব্রিজ পার হয়ে তারপরে পাটগ্রাম হয়ে শেষ মাথায় যে জিরো পয়েন্ট বুড়িমারিতে চলে যাব। এই বুড়িমারি স্থল বন্দরটিতে গেলে অনুভব হবে যেন ভারতেই রয়েছে তবে চলুন আজকে এই ভিডিওতে আপনাদের কি কি দেখাচ্ছি শুরু থেকে শেষ পর্যন্ত ভিডিও দেখুন অবশ্যই ভালো লাগবে এবং যারা আমার এই চ্যানেলটি এখনো সাবস্ক্রাইব করেন নাই সাবস্ক্রাইব করবেন এবং যারা পেজ থেকে দেখতেছেন অবশ্যই আমার এই পেজটি ফলো দিয়ে পাশে থাকবে আমি যে রাস্তাটা দাঁড়িয়ে রয়েছি এটা কোনো সাধারণ রাস্তা নয় এই রাস্তা হয়ে বুড়িমারি স্থল বন্দর থেকে সরাসরি ভারতে যাওয়া যায় এই রাস্তা থেকেই আবার ভুটানেও যাওয়া যায় ভুটানের সঙ্গে আন্তর্জাতিক বাণিজ্য হয় এই স্থল বন্দর ধরেই ভারত এবং ভুটান থেকে এই পাশে দেখতে পাচ্ছেন এইগুলো সব পাথরগুলো বেশিরভাগই ভুটান থেকে আসে তো এই রাস্তা হয়েই এই যে রাস্তাটা এই রাস্তা হয়ে আগে ভারতে যাবে ভারত থেকেও

भाई आपका नाम क्या है भाई हमारा नाम गुरविंदर सिंह है जी गुरविंदर सिंह गुरविंदर सिंह हाँ सिंह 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 हाँ जी सींग, सींग। सींग। तो बांग्लादेश आपको कैसा लगा बहुत बढ़िया लगा हम हर टाइम आते हैं इधर से बहुत टाइम से इधर ही कितना साल कितना साल हमको डेढ़ दो साल हो गए इधर आते हुए आप जो जगह में है इस जगह का नाम आपको मालूम है हाँ है क्या नाम बोले तो बुढ़ी है ये जगह बुढ़ी मारी स्थल बंदौर आप क्या लेके आ, आ रहा है अभी हम पत्थर लेके आया है मैंने आप पत्थर लेके आते हैं पत्थर लेके आते है कभी कभी पाउडर लेके आता है उधर गुवाहाटी की साइड से। तो आ, आ, आप कितना दूर से कितना दूर से आ रहा है हम इंडिया का कैसे हमारा घर जहाँ ना ना जो माल लेके आ रहे हैं माल लेके हम तीन सौ किलोमीटर ऐसी आ रहा है तीन सौ किलोमीटर यहाँ से बांग्लादेश में नहीं जाएगा यहाँ यह से आपका खत्म यहाँ तक हाँ जी यहाँ खाली करके हम वापस चले वापस कब जाएगा एक दो दिन में चला जाएगा अगर आज पास हो गया तो सुबह निकल जाएगा नहीं तो कल निकल जाएगा शाम यहाँ पे एंट्री किस टाइम देता है सुबह में ना हाँ जी नहीं हर टाइम एंट्री दो खबर ख़ब, बोलिए हाँ जी आप किधर से है पंजाब से पंजाब दोनों पंजाब से जी ऐसी एक तो बात आप ईमानदारी से बोलिएगा बांग्लादेश का आदमी आपको कैसा लगता अच्छा है अच्छा हमारे तो, तो जो चल रहा है अभी कूटनीतिक जो प्रॉब्लम है बांग्लादेश इंडिया का हाँ हाँ। ये तो मसला बड़ा बड़ा नेता करता मीडिया आम आदमी है आम आदमी को कोई कोई तो मसला नहीं नहीं कोई मसला नहीं हम लोग को तो कोई आज तक नहीं है आप ये जो आपका जो ट्रैक है ये आपका खुद का है ना आपका कंपनी का है खुद का ही है खुद का है हाँ। किराए पे नहीं, नहीं है नहीं नहीं, नहीं खुद का नहीं। है बहुत बड़ा आदमी है इतना भगवान दिया इतना नहीं है बस ठीक है परमात्मा आई चलाई चला, आई चला, आ, चला आ, रहा आ, है ना अगर यहाँ पे दो तीन दिन लाग जाता है तो आप किस में सो सो गाड़ी में गाड़ी में गाड़ी में सोता है बुढ़ी बार सामान लेके आते हैं कभी दिक्कत नहीं हुआ हम तो बुढ़ी बारी जाते हैं बुढ़ी बारी लेके आते हैं बाजार से सब लेके आते हैं सब लेके आते हैं दूध लेके आते हैं आटा चीनी जो जाता है लेके आते आपका शादी हुआ भाई नहीं हमारा शादी नहीं हुआ शादी कर लो इतना है अभी नहीं करेगा ना अभी ये अभी थोड़ी देर मैंने मैंने आपका जो या है टारगेट है उसमें नहीं जाए नहीं नहीं गया हाँ उसमें नहीं गया आगाज आगाज का तो उसका बात शादी करेगा शादी करेगा ठीक है मेरा वीडियो हम पे डाल देंगे फेसबुक पे डाल देंगे बेंगोली हाँ दे दे तो अच्छा भाई आया था मेरा दो चार बार जाएगा तो मेरे को इसलिए आया हम आया बहुत दूर से ढाका से ढाका से नहीं आया लेकिन ढाका बहुत दूर से आया हु तीन घंटा लगा सुबह में जितना जो हां था हां आप काप रहे हैं अभी हाँ जी रात ठंडी बहुत है ठंडी बहुत है ओसा बहुत पड़ रहा है ना ओसा देख सामने का गाड़ी हाँ। हाँ। मजा नहीं आता बहुत है मैं बैग पे बहुत दिक्कत है तो ठीक है बहुत बातचीत है खरीद रहो हां जी अब चलो हम भारत में आप गया था दार्जिलिंग में गया था दो साल पहले अभी तो वीजा नहीं दे रहा है पे उधर चले पंचो नगर उधर में सब जाते मैं। तो? का है तो लॉकडाउन का गाड़ी आया हुआ जो बांग्लादेश में आपका कोलगटी पार्टी नहीं है कोलगटी पार्टी सबसे बहुत बड़ा पार्टी है एक कुकरा का करा सब उसका बंदा मक्का बहुत आता है उसी का मैंने बहुत मक्का डोआ है वो देखेगा ढाका में हमारे फोटो तो खुश हो जाएगा ठीक है यार ठीक है आज के रहे গুড়িমারি স্থল বন্দরে আপনাদের ব্যাগটা আমাদের না দেখালে আপনারা বুঝতে পারবেন না দেখেন এটা হচ্ছে ইন্ডিয়ান গাড়ি অন্যবাহী ইন্ডিয়ান গাড়ি সম্ভবত এটাতে পাথর রয়েছে গাড়িটাতে এবং দেখেন মনে হচ্ছে আমি ভারতে আছি আশপাশে যতগুলো ট্রাক দেখতে পারতেছেন সবগুলো হচ্ছে ভারতের ট্রাক এ দাদা ভালো আছেন

সব পাথরের গাড়ি না এই সব পাথরের গাড়ি এবং দেখেন এটা ইন্ডিয়ান গাড়ি মানে ইন্ডিয়ান গাড়ির চেনার উপায় কি সামনে বডিটা বাসের মতো লাগে আর হিন্দি লেখা তো আছেই